أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الخلق سيد المرسلين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام جس زمانے میں گفتگو ہو رہی ہے اس زمانے کی مناسبت کو مد نظر رکھنا بھی ضروری ہوتا ہے یہ ایام فاطمیہ کا زمانہ ہے تو انہی ایام مناسبت سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا نے اللہم صلی علی محمد و آل محمد جو مسائل برداشت کیے جو ظلم آپ نے برداشت کیا صرف اس وجہ سے کہ اسلام بچ جائے اسلام کے دفاع میں آپ نے بہت ہی عظیم قربانی دی ہے ایک دو شبہات ہیں جو کیے جاتے ہیں کچھ شبہات تو دشمنوں کی طرف سے ہیں جو ہمارے دشمن ہیں کچھ شبہات نادانوں کی طرف سے ہیں کچھ جاہلوں کی طرف سے ہیں کچھ اپنے بیچارے جو بھولے بھالے ہیں ان کے ذہن میں بھی شبہ آتا ہے سب سے پہلا شبہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں کیوں ایام فاطمیہ اتنے زور و شور سے منائے جا رہے ہیں حالانکہ ماضی قریب میں 10 سال پہلے یا 15 سال پہلے اس طریقے سے ایام فاطمیہ نہیں منائے جاتے تھے اور اس سے پہلے بس شہادت کے اوپر ایک منجس ہو گئی کہیں اوپر شبیہ طاغوت برآمد ہو گئی اور معاملہ علیکم السلام اور معاملہ ختم ہو گیا لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت علیکم السلام آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ہی بڑے پیمانے کے اوپر ایام فاطمیہ منایا جا رہا ہے آخر کیوں کس وجہ سے جتنے بڑے پیمانے پر ایام فاطمیہ علیہ السلام کیوں منایا جا رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے کیا پہلے زمانے کے علماء وہ زیادہ کم محبت کرتے تھے اور آج کے زمانے کے علماء ہمارے زمانے کے علماء جناب سیدہ سلام اللہ علیہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں اس یہ وجہ ہے یا کوئی اور وجہ ہے نہیں ایسی بات نہیں ہے کہ اس زمانے کے علماء بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور پہلے زمانے کے علماء کم محبت کرتے ہیں غور کرنے کی ضرورت ہے پروردگار کی ایک سنت ہے یعنی ایک طریقہ کار ہے سنت کیا ہے کہ کوئی بھی کام جو پروردگار انجام دیتا ہے وہ مراحل میں ہوتا ہے مرحلے وائز ہوتا ہے ایک دم سے نہیں اترتا مثلا اسلام کے احکام آئے ایک ہی دن میں سب کچھ نافذ نہیں ہو گیا دھیرے دھیرے احکام آئے نماز روزہ حج زکات پھر نماز جمعہ کو وجوب دھیرے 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 آئے ایک دن میں سب کچھ نہیں آ گیا اب آپ تھوڑا سا غور کریں عاشور کربلا میں حسین علیہ السلام جب شہادت ہوئی 61 ہجری میں تو کیا 2.25 مہینے غم اسی دن سے بنانا شروع ہو گیا پہلے تو غمی عام نہیں تھا گھروں میں تذکرہ ہوتا تھا ذکر ہوتا تھا وہ عاشور کے دن تاسوعا یا عاشورہ پہلے عاشور کے دن پھر کچھ عرصے کے بعد 9 کو لوگوں نے شامل کر دیا تاسوعا ہو گیا پھر اس کے بعد کافی عرصے کے بعد وہ 10 دن پھر اس کے بعد 12 دن کرتے کرتے صدیوں میں
धीरे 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 अरबईन तक इमाम सलाम का काम पहुंचा, और फिर उसके बाद 2 महीने 8 दिन तक। तो ये कितने अरसे में हुआ, ये साल 2 साल 10 20 साल में नहीं, सदियों में आज़ादारी ने जो सफ़र किया है, आज यहाँ तक आज़ादारी पहुँची है, आज माह मुहर्रम में हर जगह सफ़ेदा बिछती है, जुलूस निकलता है। कहा जाता है सबसे पहले जुलूस आज़ादारी का कहाँ निकला, इराक में, बगदाद में, किस जगह पर, किसके दौर में, पूरी तारीख है, तारीख आज़ादारी। कहने का मकसद ये है कि एक ही दिन में आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पूरी दुनिया में नहीं फैली, क्योंकि परवरदिगार की सुन्नत है कि काम जो है वो मराहिल में अंजाम पाता है और असबाब के ज़रिए काम होता है। परवरदिगार कुन फयकून का मालिक है, मगर उसका ये तरीक़ेकार है कि बग़ैर सबब के कोई काम पूरा नहीं करता। परवरदिगार के अंदर कुदरत है कि बग़ैर माँ बाप के बच्चों को पैदा करते, ज़रूरत ना पड़े माँ बाप की, लेकिन नहीं, 9 महीने बच्चे को माँ के शिकम में रहना पड़ेगा, तब जाके वो सही सालिम दुनिया में आएगा। कम से कम 9 महीने, कभी जाती है, अलग मसला है। तो आप आई अय्याम फातिमा, ऐसा नहीं कि आज के उलमा ज़्यादा मोहब्बत करते हैं जनाब सैयद असलाम उल्लाह रहे, ऐसे गुज़िश्ता उलमा इतनी मोहब्बत नहीं करते। हमारे उलमा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, उनका साया हमारे सर पर कायम रखे, जो बुजुर्ग हैं, गुजर चुके हैं, अल्लाह उनसे राजी हो, अल्लाह उन पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए, रहमतुल्लाह अलैहिम। ये उसी रास्ते पर चले हैं जो परवरदिगार ने बनाया है हालात के अतबार से। गुज़िश्ता उलमा ने मेहनत करके ज़मीना आमादा किया। देखिए, किसान खेती करता है, एकदम से बीज नहीं डाल देता, पहले ज़मीन को आमादा करता है। जब ज़मीन बीज को कबूल करने के लिए आमादा हो जाती है, उसके अंदर ये सलाहियत आ जाती है, तब बीज डालता है। फिर तो उसके बाद पानी और खाद वगैरह, फिर वो पौधा, फिर उसके बाद वो खेती तैयार हो जाती है, अगर बाग लगा रहा तो दरख्त तैयार हो जाता है। गुज़िश्ता उलमा ने बड़ी मेहनत से मज़लूमियत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का ज़मीन आमादा किया, फराहम किया था ज़मीन। एक दो दिन में सदियों लगते हैं, क्योंकि मसला बड़ा नाजुक है जनाब सैयद असलाम उल्लाह का, और बहुत हसास है, बहुत ही हसास है ये मसला। करबला में आकर लोग तस्लीम हो जाते हैं, और जब तस्लीम हो जाते हैं तो हक और बातिल का फैसला नहीं हो पाता। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कुर्बानी पेश की जाती है, बाद मुसलमान कहते हैं यजीद ने गलत किया, यजीद मालूम है, हम लानत उस पर भेजते हैं, गलत किया यजीद ने, हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ हैं, उनका काम मनाते हैं। मामला ख़त्म हो गया एक एतबार से, यजीद ने गलत किया, इमाम हुसैन के साथ उनकी ज़िम्मेदारी करते हैं। लेकिन मज़लूमियत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, यहाँ पर फरार का कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता ही नहीं फरार। इस मजलूमियत को, यहाँ फरार का कोई रास्ता नहीं है, इसके लिए एक ज़मीना चाहिए ताकि ये मजलूमियत दुनिया वालों तक पहुँच सके। गुज़िश्ता उलमा ने ज़मीना आमादा किया और फिर बीज डाला, वो हमारे उलमा ने। हम लोगों की खुशकिस्मती यह है कि हमारे ज़माने में मज़लूमियत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का दरख्त ज़मीन का सीना चीर के अपने वजूद का इजहार कर रहा है, पौधे की शक्ल में। और जो बाद में ज़माना आएगा, उस ज़माने तक यही पौधा एक ऐसा अजीम शजर बन जाएगा कि भटकी हुई इंसानियत इसके साए में सुकून की सांस लेगी और उसे हक का रास्ता नजर आएगा। तो अब यह है कि वो पहले नहीं होता था, अब अय्याम फातिमा होते हैं, इसकी वजह क्या है? हर काम का एक वक्त होता है। ज़मीना आमादा उन लोगों ने किया, बड़ी मेहनतों से किया। देखिए, एक इमारत बनती है,
मस्जिद बनती है, कुछ ईंटें बुनियाद में रखती हैं और कुछ ईंटें मीनार में लगती हैं। मीनार में जो ईंटें लगती हैं वो सबको नजर आती हैं, दूर से दिखाई देती हैं, मगर जो ईंटें बुनियाद में लगती हैं वो किसी को नजर नहीं आती हैं। लेकिन ये जो बुनियाद की ईंटें हैं ये बहुत ही अहम है, और जो मीनार की ईंटें हैं ये खुद गवाह हैं या खुद दलालत कर रही हैं कि अगर मीनार की ईंटें मजबूत ना होती तो हमारा वजूद ना होता। गुज़िश्ता उलमा की अगर मेहनत ना होती मज़लूमियत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से, तो आज ये काम करने का मौका ना मिलता। वरना वो ज़माना तो बड़ा सख्त था। मेरा मज़लूमियत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बहुत हसास मरहला है। उलमा ने बड़ी काविशों से हक्कानियत जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को साबित करने के लिए बहुत कोशिश की, जहन को आमादा किया। मैं मिन बाबिल मिसाल सिर्फ एक वाक़े पर इशारा करना चाहता हूँ। आपने नाम सुना होगा अल्लामा अमीनी का, साहिब क़दीर, बहुत अजीम शख्सियत गुजरे हैं अल्लामा अमीनी। ये शाम आए, कोई इनका ताजिर दोस्त था या चाहने वाला था अहले सुन्नत में से, माह मुबारक रमज़ान का महीना, तो उसने आपकी दावत की, इफ्तार की और कहा आपके एजाज में चंद उलमा को मैं बुलाऊँगा। आपने मना कर दिया था। नहीं, उसने बहुत इसरार किया। जब उसने बहुत इसरार किया आदम का एक शर्त पर आऊँगा। कहा क्या? का शर्त यह है कि कोई मजहबी गुफ्तगु नहीं होगी वहाँ पर। कहा ठीक है, हम जिस आलिम को बुलाएंगे उसको भी बता देंगे या मजहबी गुफ्तगु नहीं करना। क्यों आगा ने ये शर्त लगाई? उलमा के दरमियान जब मजहबी गुफ्तगु होती है तो बहुत हसास मसला होता है ना, बाद मुनाजरे तक पहुँचती है, मुनाजरे से बढ़कर मुशाजरा हो जाता, झगड़ा हो जाता, फसाद हो जाता, फितना हो जाता, तो उससे बचने के लिए आगा ने शर्त लगा दी। बारात में सबको जमा किया, तकरीबन 70-80 उलमा को, जैद उलमा को जमा किया, सब आ गए और साथ हो गई। उसके बाद गुफ्तगु हुई तो किसी ने कहा भाई कुछ मजहबी बातें हो जाए। आगा ने कहा करार तो ये था कि मजहबी गुफ्तगु नहीं होगी। तो एक आलिम ने कहा आगा इतना बेहतरीन मौका ज़िंदगी में कब मिलने वाला है, 70-80 उलमा जमा, ऐसे ऐसे आलिम कोई चीज को 10,000 हदीस याद, किसी को 5,000 हदीस याद, हाफिज़ कुरान, ऐसा है कि हर आलिम एक हदीस सुना, एक एक हदीस सुना। चलिए सब ने इतफाक़ कर लिया, आगा भी राजी हो गया, सब ने एक एक हदीस सुनानी शुरू की। इनका नंबर आया, आगा ने फरमाया मैं एक शर्त से हदीस सुनाऊंगा। कहा क्या? कहा शर्त ये, हदीस सुनाने से पहले तुम लोग इकरार करो कि हदीस की सनद सही है या सही नहीं है। कहा ठीक है। कहा मैं हदीस पढ़ रहा हूँ, इकरार करना, अगर सनद ज़ईफ़ हो तो बता देना, सही हो तो वो बता देना। कहा कौन सी हदीस? कहा ये हदीस, मन माता वलम यारे इमाम जमाने ही माता मीततन जाहिलिया, जो मर जाए अपने ज़माने के इमाम की मार्फत नहीं रखता वो जाहिलियत की मौत मरा। जाहिलियत यानी कुफर की मौत, यानी उसकी मौत इस्लाम पर नहीं हुई। सबने कहा हाँ हदीस सही है। अच्छा, इससे मिलती जुलती हदीसें मफहूम के अतबार से मुख्तलिफ अल्फाज में आई, मन माता वल्ले साफ़ी उन्हों के ही बैत उनद मिन अलखलफा, इस तरह के जिसने किसी खलीफा की बैत नहीं की उम्र गया वो कुफर की मौत वगैरह वगैरह, तो बहुत इस तरह की बहुत सी हदीस हैं। सब ने कहा हदीस सही है। कहा बिल्कुल सही है। कहाँ सही है? कहा मेरा एक सवाल का जवाब दे। कहा क्या? ये बताओ जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा किस इमाम को पहचानती थी, उनके ज़माने के इमाम कौन था और किस हद तक उनके मार्ग सन्नाटा। 15 से 20 मिनट तक सन्नाटा, कोई जवाब नहीं। एक गया, दूसरा गया, तीसरा गया, पूरी महफिल खाली हो गई, सिर्फ वो बच्चे उनका मेज़बान समझा, बचाओ कोई। क्यों, क्या जवाब दें? अगर ये कहते हैं कि नहीं अपने ज़माने के इमाम को आप नहीं पहचानती थी, भाई दो ही जवाब, या पहचानती थी या नहीं पहचानती थी, यानी ज़माने के इमाम की बैत की थी या बैत नहीं की थी, पहचान पाते ही। अगर ये कहते हैं कि नहीं पहचानती थी, नहीं बैत की थी, माज़ल्लाह नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, नक़्ल कुफ्र कुफ्र ना बादशाह, तो वो इस्लाम पर मौत ही नहीं हुई, जाहिलियत की मौत हुई। अगर ये नस्बत देते जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैहि की तरफ कि कुफ्र पर मौत हुई है,
वो तो महफूज है, खुद काफिर हो जाएंगे। उस वजह से कि कुरान को झुठला रहे हैं, पैगंबर को झुठला रहे हैं, मुत्तफक अलैह हदीस है कि जन्नत की औरतों की सरदार है। तो ऐसा तो नहीं कि औरतें जन्नत में हो, सरदार जन्नत से बाहर हो, ऐसा तो नामुमकिन है। तो कुरान की तकजीब होगी, आय तथहर की तकजीब होगी, आय मुबाहिला की, बहुत सी हैं जो आयतें जो आपकी फजीलत पे, उनको उनकी भी तकजीब होगी और खुद पैगंबर को भी झुठलाएंगे, तो ये तो नहीं कह सकते। अब रही अगर कहें यहाँ पहचानती थी कौन था इमाम जिसको पहचानती थी, बुखारी में हदीसें हैं, बुखारी शरीफ में हैं, बड़ी बड़ी जितनी किताबें हैं कि मरते मर गई मगर राजी नहीं हुई, उनके सलाम का जवाब नहीं दिया, उनसे खफा रही जाकर। ज़ाहिर है जिससे इंसान नाराज़ होगा, जिससे इंसान खफा होगा, तो उसकी बैत तो नहीं करेगा, उसे माफ़ की बैत भी साबित नहीं। चलिए ख़त्म हो गया मामला, ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि हम ये कहते हैं यहाँ तो बाज़ लोगों के लिए मामला शुरू हुआ। इस मज़लूमियत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने, यह हक़ानियत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने हिदायत का एक रास्ता खोल दिया, और है ये हिदायत का रास्ता है, हक़ का फैसला यहीं से होगा। तो यहाँ पर कोई फरार का कोई भी रास्ता यहाँ पर नहीं है। तो ये मज़लूमियत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह इसके असरात हो जाते हैं। अब वो कहते हैं कि क्यों इतने बड़े पैमाने पर अय्याम फातिमा मनाया जाए, क्यों आशूर की तरह मनाया जाए, पहले जैसा होता था वैसे होना चाहिए। अब यहाँ पर कोई वो वाली दलील नहीं है, कुरान और हदीस वाली दलील नहीं है, सबको इंसान ने अल्लाह तबारक तआला ने अक्ल दी, हर इंसान के पास अक्ल है। सोचे इंसान, शख्सियत जितनी बड़ी होती है उसी एतबार से उसका गम मनाया जाता है। एक आम आदमी मर जाए उसका गम कौन मनाएगा, कौन मनाएगा, उसके घर वाले गम मनाएंगे जो करीबी है उसके रावत में। लेकिन अगर मुल्क का सदर मर जाए, हाकिम मर जाए, पूरा मुल्क गम मनाएगा, कहीं 3 दिन कहीं 40 दिन, जितना बड़ा हाकिम होगा या जितना उसका असर होगा उसी एतबार से मुल्क जो शोक मनाएगा। बाद ममालिक ऐसे जो 3 दिन तक शोक मनाते हैं, कहीं 7 दिन तक मनाया जाता है, कहीं 40 दिन तक मनाया जाता है। तो ये तो इंसानी अक्ल फैसला करती है ना कि जैसी शख्सियत हो उसी एतबार से उसका गम मनाया जाता है। और दूसरी बात, उस शख्सियत पर जितनी बड़ी मुसीबत आई है आज़ादारी भी उसी एतबार से होना चाहिए। शख्सियत के एतबार से देख के हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मरकज है जनाब सैयद सलामुल्लाह की अजमत, वहां तक तो कोई नहीं पहुंच सकता। तो शख्सियत तो बहुत ही अजीम है, मसाइब और मजलूमियत कितनी ज्यादा है। सुबत अलैया मसाइब उन लोगों ने कहा, सुबत अलल अय्याम में सबना लिया, तो शख्सियत भी बहुत ज्यादा है और जो मुसीबत आपके ऊपर पड़ी है वो मुसीबत भी बहुत ज्यादा है। तो आज़ादारी भी शख्सियत और अजीम मुसीबत की मुनासिबत से होना चाहिए। अब पहले नहीं हो पा रही थी तो उसकी वजह यह थी कि पहले ज़मीना फराहम नहीं था, क्योंकि ये मसला ऐसा है कि बिल्कुल दूध अलग पानी अलग, ये वाले हाँ अलग बातें अलग, तो बड़ा हसास मसला है। पहले हालात ऐसे नहीं थे, अब धीरे धीरे हालात साजगार हुए हैं तो उलमा ने कर लिया। करबला ने इस्लाम को बचाया और बचा रही है करबला ने। आज़ादारी का बहुत बड़ा हाथ है दीन की हिफाजत में। जितना आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दीन की हिफाजत हो रही है, अगर हम ज़्यादा नहीं कह सकते तो कम भी नहीं है मज़लूमत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से हम अपने ईमान अपने दीन की हिफाजत कर सकते हैं। और गुमराह लोगों को, भटके हुए लोगों को जो हिदायत के रास्ते पर नहीं है उनको बुला सकते हैं। तो बहरहाल एक तो ये शुबा था कि क्यों इस वजह से अय्याम फातिमा को ज़ोर शोर से मनाना चाहिए, मनाएं। हर घर जिसे या हुसैन की सदा पहुंचती है आज़ादारी में,
उसी तरीके से हर हर तक ये सदा पहुँचे या फातिमा या मसलूमा, लोग मुतवज्जे होंगे, मुतवज्जे होंगे लोग तो तलाश करेंगे कि जो पढ़ रहे हैं कहाँ से पढ़ रहे हैं, फिर वो हकीकत तक पहुँचे। जो जो कुछ भी हम लोग पढ़ते हैं ऐसा नहीं कि सब शियों ने लिखा है, मजलूमत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह का तस्करा तारीख की किताबों में मिलता है, अहले सुन्नत के उलमा ने लिखा है, सही बुखारी में है और दीगर किताबों में मिलता है वहाँ। एक दूसरा शुभा, ये अपने तो नहीं करते हैं, गैर करते हैं, वो सवाल करते हैं, और सवाल उनका ये होता है कि कैसे मुमकिन है कि इतना जुल्म हो गया, दरवाज़ा जला दिया गया और मसलन ताजियाने लगाए गए वगैरह वगैरह, जो जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मसलूमियत पड़ जाए, कैसे मुमकिन? अली जैसा शुजा, अली जैसा बहादुर मौजूद हो और उसकी मौजूदगी में उसकी शरीक हयात, वो ऐसी शरीक हयात जो दुख्त रसूल अली की जान है, उस पर इतनी मुसीबत आ जाए और अली घर में बैठे रहें और कोई मदद ना करें। गैरत अली, गैरत तो हर इंसान के अंदर होती है। मिसाल के तौर पर हमारे जैसा मामूली इंसान अगर हमारी नामोज पर कोई हमला करे तो हम जान देने के लिए तैयार हैं। वहाँ घर के ऊपर हमला हुआ और अली घर में बैठे रहे, कहाँ गई गैरत अली? इसका मकसद है जो कुछ है वो झूठ है, ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये शियों का किस्म है, शियों का झूठ है फितना पैदा करने के लिए। ये इश्काल, ये शुभा वो करते हैं, यानी गैरत अली इस बात की दलील है कि ये जुल्म नहीं हो सकता, नामुमकिन है। अगर किसी ने टेढ़ी निगाहों से भी देखा होता तो मौलाए कायनात वही के ऊपर उसे तमाचा मारते, वो असल जहन्नम हो जाता। अक्सर लोग ऐसे ही कहते हैं, इसी जगह गुफ्तगू हो रही थी चंद अहले तो कोई मुसलमान बैठे हुए गुफ्तगू कर रहे थे, तो इसने कहा भाई ऐसा कुछ नहीं है, शेर खुदा थे, अगर किसी की हिम्मत होती ताजियाना लेके आते, ये तमाचा मारते हो वहीं के ऊपर मर जाता, वो खत्म हो जाता। फिर इसे वो अवाम के सामने पेश करते हैं तो अवाम उसे बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर लेती है, क्योंकि ये बात जो है यानी अगर देखा जाए तो फितरत के नज़दीक है, इंसान की जो फितरत है हमारी आपकी, खुदा न करे कभी ऐसा वक्त आए अगर नामोज के ऊपर कोई हमला हो तो हम हमारी गैरत इस बात का तकाजा करती है कि हम अपनी जान देते हैं, अपनी इज्जत को बचाए। इमाम अली के होते हुए इतना जुल्म हो जाए, इमाम अली खामोश हो, ऐसा नहीं हो सकता, नामुमकिन है, क्योंकि नहीं हो सकता तो इसका मतलब ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। आप लोग माशाल्लाह चाहे इल्म है, एक बहस होती है इम्कान की, दूसरी बहस होती है वकूअ की। जब इम्कान ही में बात खत्म हो गई तो वकूअ की तो बहस ही नहीं है, ऐसी चीज अब मुमकिन ही नहीं है अकलन, तो जब कोई चीज मुमकिन नहीं तो उसका वाकई होना भी वही बहस ही नहीं होगी। दूसरा मरहला तो पहले इम्कान में आप साबित करें फिर वकूअ में होगा, तो इम्कान ही नहीं है कि अली के होते हुए कोई जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैहि की तौहीन करे। ये गैरत इमाम है, इसका भी जवाब हमारे उलमा ने दिए हैं, वो दिया है और बहुत तफसीली जवाब हैं, सिर्फ एक हल्के से इशारे हैं या जवाब की तरफ जो हमारे उलमा इकराम ने दिए हैं। यहाँ पर सबसे बड़ी गलती हुई है शख्सियत मौलाए कायनात को समझने में, ये सबसे बड़ी गलती की गई है। ये जो गलती की गई है वो मामूम में अली अलैहिस्सलाम की शख्सियत को समझ अपने जैसा समझा, इमाम अली की शख्सियत को कि अली हम जैसे शुजा, जैसे आम इंसान शुजा बहादुर होता है तो जज्बाती भी होता है, वैसे अली भी शुजा बहादुर है और जज्बाती है। तो एक शुजा शख्स है उसके घर के ऊपर कोई हमला करे और उसकी उसके बीवी बच्चे घर में हों तो वो शुजा मैदान में आ जाएगा, दुश्मनों को मारेगा या मर जाएगा, दो मसे की काम होंगे। तो सबसे बड़ी गलती क्या हुई कि अली को अपने जैसे ने आम इंसान जैसा शुजा बहादुर समझा। हालांकि थोड़ा सा अगर मौलाए कायनात की तारीख का मुताला करते तो इस नतीजे पर पहुँचते कि अली आम इंसान जैसे नहीं, अली आम शुजा नहीं है, आम बहादुर नहीं है। शख्सियत क्या है मौलाए कायनात की? मौलाए कायनात का जुमला बहुत मशहूर है कि मेरे फख्र के लिए यही काफ़ी है अन अकून लका अब्दा, मैं तेरा बंदा हूँ। अली कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बंदे खुदा। क्या मकसद बंदे खुदा?
वाक्य मैं आपके सामने रख दूँ ताकि बंदगी के माने वाज हो जाए कि बंदे खुदा यानी चे किसे कहते हैं, अब्दुल्ला अल्लाह का बंदा। पहले ज़माने की बात है जब गुलामों और कनीज़ों की खरीद व फरोख्त होती थी। एक साहब गुलाम खरीदने के लिए तो ताजी ने लाइन से गुलाम खड़े कर दिए। खरीदार ने तो पूछा, क्या नाम तुम्हारा? तो क्या काम करते हो? फला काम करता हूँ। नहीं चाहिए। क्या नाम तुम्हारा? ये नाम। क्या काम करते हो? ये काम करते हो। नहीं चाहिए। जो भी आता है वो नाम पूछता, काम पूछता, गुलाम नाम बताता है, काम बताता है, मना करते रहे करते रहे। किसी गुलाम को पसंद नहीं किया। ताजी ने कहा, भाई तुम्हारे पास कोई नहीं बचा? कहा, कोई और है? कहा, एक मरियल सा गुलाम है, बीमार सा। जब आपने अच्छे अच्छों को नहीं पसंद किया तो उसे क्या पसंद करेंगे? कहा, नहीं, उसे लेके आओ, शायद हमें पसंद आ जाए। खैर आवाज़ दी, वो भी आ गया। तो उसने सब पूछा, क्या नाम तुम्हारा? कहा, जिस नाम से आप पुकारे वही हमारा नाम। कहा, क्या काम करते हो? कहा, जो आप कहें वो काम करूंगा। कहा, ये मुझे चाहिए। बंदगी की सिफात इसके अंदर पाई जाती है। जो बंदा होता है ना उसका कोई नाम होता है ना उसका कोई काम होता है। आका जिस नाम से पुकारे वो लब्बैक कहता है। आका जो काम करने के लिए कहे वो काम करता है। इमाम अली बंदे खुदा है। अब्दुल्ला उस पर फख्र किया इमाम अली ने कि मेरा फख्र के लिए काफी है, मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा बंदा हूं। ये मौलाई कहना तो फख्र। जब बंदे खुदा है तो ना कोई नाम है ना कोई काम। जिस नाम से पुकारा आका ने, अली की आका ने, अल्लाह तबारक तआला ने उसी नाम को पर लब्बैक कहा। जिस काम को करने के लिए कहा उस काम को किया। हाँ, अब यहां पर कमाल मौलाई कायनात किया है कि ऐसा काम किया कि जैसा काम कोई बंदा नहीं कर सका। जब आका ने कहा शुजात के जौहर दिखाओ तो इस तरह से शुजात के जौहर दिखाए कि फरिश्ते भी कहने लगे ला फता इल्ला लिल्लाह सैफ इल्ला सुल्तान। जब आका ने कहा कि नहीं इबादत के जौहर दिखाओ तो इस तरह से इबादत के जौहर दिखाए कि पैरों से तीर निकाल लिया गया, खबर भी ना हो। जो काम आका ने अपने इस गुलाम के जिम्मे लगाया उस काम को ऐसे अंजाम दिया, बिना मुबालगा मैं कह रहा हूं कि अंबिया भी उस तरह से काम ना कर सके जैसा काम इमाम अली ने सलाम किया। इमाम अली तो कुछ नहीं है, अब्द खुदा है। खुदा ने जो कहा उस काम को अंजाम दिया। यहाँ के ऊपर गैरत का मसला नहीं, अली से बढ़कर कोई अहदार नहीं है। मसला क्या? यहाँ पर मसला था कि अली का जो आका, अली का जो मौला परवरदिगार, उसने यहाँ पर अली को हुक्म दिया था कि शुजात के जौहर तुम दिखा चुके, सखावत के जौहर दिखा चुके, इबादत का हुनर दिखा चुके, अब थोड़ा सब्र के जौहर तुम्हें दिखाना। तो मौलाए कायनात इस तरीके से सब्र के जौहर दिखाए हैं कि अंबिया भी ऐसा सब्र नहीं कर सके। वो जनाब अय्यूब के वाकयात आपके सामने हैं। हर तरह से सब्र किया, हर मुसीबत पर जनाब अय्यूब ने सब्र किया, लेकिन जब नामूस का मसला आया, जब शरीक हयात का मसला आया तो जनाब अय्यूब क्या कहते, मसनियुर वो अंता अरहम रहीम, और परवरदिगार अब मुझसे मुसीबत बर्दाश्त नहीं। तो जहां पर सब्र अय्यूबी पहुंच कर रुक जाता है वहां से सब्र अली का आगाज होता। यह गैरत का मुसरा ही नहीं होता। अब खुदा ने क्यों चाहा कि सब्र का मुजाहरा हो, इसके मुख्तलिफ जवाब हैं। आप इंशाल्लाह आपको इल्म में होगा, नहीं तो तलाश करें कुर्बान ने क्या क्या जवाब दिए। एक जवाब बताते हल्का इशारा कर कि जनाब अय्यूब का इतना सख्त इम्तिहान परवरदिगार ने क्यों लिया था, किस वजह से लिया था। जनाब अय्यूब बहुत बड़े बाप के बेटे थे, जिम्मेदार के बेटे थे, बहुत ही हसीन थे, बहुत ही खूबसूरत थे, फिर नबी भी बना दिया, अल्लाह का शुक्र करते थे, अल्लाह ने जो अजर सवाब दिया था उस पर इबलीस को, शैतान को एतराज था। और इतना कहा, इतना सवाब दे रखा है, अगर इतनी नेमतें ना देता तो अय्यूब को तो कभी तेरा नाम भी ना देते। तो उसके जवाब में कुदरत ने यह कहा, ये मेरा बंदा है, दूंगा तब भी शुक्र अदा करेगा, नहीं दूंगा ले लूंगा तब भी शुक्र अदा करेगा। परवरदिगार में आजमाना चाहता हूँ, आजमाओ। उसने आजमाना शुरू किया, जैसे जैसे वो नेमतें ले रहा है और मुसीबतें नाजिल कर रहा है, सब्र अय्यूबी कायम है, दायम है, शुक्र हो रहा है, अल्लाह के हम्द व सना हो रही है। तो जनाब अय्यूब का देखें, उनका जो मर्तबा था अल्लाह के बारगाह में और
जो अजर व सवाब था उस पर कुछ लोगों को एतराज था। देखिए एतराज की कई किस्में होती हैं। परवरदिगार ने जनाब आदम को खलीफा बनाया, निजालो फिल अर्ज़ खलीफा, फिरिश्तों ने एतराज किया नहीं किया? अगर जो मासूम थे मगर ऑब्जेक्शन था ना, एतराज था, क्या ऐसे को बनाएगा जमीन पर फसाद को पूरी बर्पा करे, हालांकि हम तेरी तस्बीह करते हैं। एक दबी जबान में एतराज था, यानी हमें बनाते हम ज्यादा हकदार हैं, खुदा ने कहा जो मैं जानता तुम नहीं जानते। अब क्यों एतराज कर दिया? क्यों अभी जनाब आदम ने कोई अमल तो किया ही नहीं है, ताज़ा ताज़ा पुतला बना जो भी कहे खाक खाक का मिट्टी का रूह फूंक दी, कहिए क्या बनाया रूह फूंक दी हमसे गहरे सजदा करें, तो अभी कोई अमल तो किया नहीं, तो इस वजह से इतराज कर दिया। तो परवरदिगार का किसी बंदे को अजर व सवाब बहुत ज्यादा देते तो कुछ है मखलूकात वो इतराज करते हैं। अली को परवरदिगार ने कितना अजर व सवाब दिया तसव्वुर नहीं कर सकते हैं, कर ही नहीं सकते हैं। बिल्कुल ऐसे जैसे हमसे कोई कहे भैया चुल्लू में जाके दरिया का पानी ले आओ, भैया नहीं ला सकते हैं, चुल्लू में दरिया का पानी आ ही नहीं नामोगे। हाँ इतना दुर्वा सकता है कि प्यास बुझ जाए बस। मामा मलिक को जो मर्तबा परवरदिगार ने दिया किसी की समझ में आ ही नहीं सकता है। ज़रबत अली यौम अल-खंदक अफ़ज़ल मिन इबादत अस-सक़लैन, अफ़ज़लों मिन इबादत अस-सक़लैन, एक ज़रबत तलवार का एक वार, जिसकी तलवार का एक वार दो जहाँ की इबादत से अफ़ज़ल, उसकी सारी जिंदगी की इबादतें किस मंजिल पर होंगी। जब इतना अजर व सवाब तो कुछ ना कुछ के जहन में तो आया होगा, भैया इनको कैसे अजर व सवाब मिल गया, देखो किस तरह का इम्तिहान देकर आए हैं। ऐसा इम्तिहान यानी शुजा के लिए कत्ल हो जाना बहुत ही आसान है, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है, शुजा शख्स के लिए कत्ल हो जाना बहुत ही आसान है, मगर इस तरह की मुसीबत बर्दाश्त करना सब्र करना उसके लिए बहुत सख्त, कदम कदम पर उसके लिए मौत है। इमाम अली तो कदम कदम पर शहीद हुए हैं, यानी शख्स अली की शहादत 21 रमजान को हुई है, मगर उससे पहले कितनी शहादतें इमाम अली को मिल चुकी थी, जो ताजियाने पढ़ते थे इमाम अली की शहादत थी, जब दरवाजा जलता हुआ गिराया गया इमाम अली की शख्सियत की शहादत थी, इमाम अली की वो मोहब्बत जो भी कहें। तो अभी अगर इमाम अली की गैरत, हम आम इंसान शुजा उसकी गैरत इस बात का तकाजा करती कि अपने नामूस के दिफा के लिए नहीं, दूसरी बात यह है जो अकलमंद और शुजा होता है वो हमेशा देखता है कि दुश्मन को कैसे हम नाकाम करें, उसकी पॉलिसी रहती है। मिसाल के तौर पर मुल्क का कोई जिम्मेदार है, मुल्क का कोई शख्स जिम्मेदार है, उसके कंधे पर मुल्क की हिफाजत की जिम्मेदारी है, दुश्मन ने वो बड़े बड़े बम जो हैं जगह जगह लगा दिए, बड़े बड़े बम जगह जगह लगा दिए, और वो बटन दाबेगा तो ब्लास्ट होगा, बहुत नुकसान होगा। अब जो मुल्क का जिम्मेदार है वो अपने घर को बचाए, कभी ऐसा हो जाता है कोई उसके बीवी बच्चों को अगवा कर लिया, किडनेप कर लिया बीवी बच्चों को, अब वो क्या करे, ये उसकी साजिश को घर से बाहर निकलेगा बम धड़ने शुरू हो जाएंगे, घर में बैठा रहेगा जाहिर सी बात है मुल्क बच जाएगा। तो जो शुजा और जिम्मेदार शख्स होता है, वफादार होता है, जिसके अंदर कुर्बानी देने का जज्बा होता है, वो मुल्क बचाने के लिए अपनी फैमिली को कुर्बान कर देता है ताकि पूरा मुल्क बच जाए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पूरे दीन को बचाने के लिए ये कुर्बानी दी है, सब्र किया। हालांकि ऐसा नहीं है कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की तलवार नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक ज़ंग लग गया था, नहीं, उस पर इमाम अली ने मुकावमत की थी, इनको तमाचा भी मारा था, पटाऊ दिया था जमीन के ऊपर जब आग व लकड़ियाँ लेकर आए और सवार भी हो गए थे सीने पर, इस तरह के वाक़ात मिलते हैं। लेकिन क्या कहा, खुदाई कसम अगर रसूलुल्लाह से वादा ना किया होता कि मैं सब्र करूंगा तब मैं तुम्हें मजा चखा देता, और ये कह के अली ने बता दिया कमजोर ना समझना अली को, अभी भी वही ताकत है बाजुओं में जिन ताकत से हमने दरे खबर को उखाड़ा था, लेकिन हमें सब्र करना है, ये पैगंबर का हुक्म है ताकि दीन पूरा बच जाए। तो इस तरह के बहुत ज्यादा एतराजात होते हैं और उनके जवाब दिए जाते रहते हैं। और मैं गुफ्तगू को समेटता हूँ, एक ये कि अय्याम फातिमा में हम सब की जिम्मेदारी क्या होनी चाहिए,
अहम चीज है। अब माशाल्लाह से आज के दान के इल्म में, कल के आलिम में, और इनमें से बहुत से ऐसे हैं जो अभी से मजलिस से पढ़ रहे हैं, मिंबर पे जाते हैं, मजलिस पढ़ते हैं। यकीनन आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो अय्याम फातिमिया में मजलिस पढ़ते होंगे। हमारी जिम्मेदारी क्या है कि हम किस तरीके से मज़मूमियत हज़रत ज़हरा का जिक्र करें ताकि इस मज़मूमियत के ज़रिए से इस्लाम का पैगाम दुनिया के कोने कोने तक पहुँचे। अब यहाँ ऊपर देखें, मैं साफ साफ अल्फाज में कहूँ कि कैसे तबर्रा करना चाहिए। बाज़ लोग ऐसे होते हैं सीधे नाम ले लेते हैं दुश्मनों का, उन पर नान उतान कर देते हैं। क्या तरीका सही है? सीधे डायरेक्ट नाम लेकर, यह तरीका सही है? देखिए, अहले बैत के दुश्मन दो तरह के हैं। एक दुश्मन ऐसा है जो आश्कार है। जो आश्कार दुश्मन है उसका आप नाम लें, कोई मुश्किल नहीं। जैसे यजीद, यजीद को नाम लेके लानत भेजें, शिव उसका नाम लेके लानत भेजें, उर्मिला उसका नाम लेके आप लानत भेजें, कोई मुश्किल नहीं है। एक अहले बैत का दुश्मन ऐसा है जनाब अली कि जो बहुत छुपा हुआ है, बहुत ही ज्यादा छुपा हुआ है। अब उसके लिए क्या करेंगे? जो छुपा हुआ दुश्मन है, कैसा छुपा हुआ, कितना छुपा हुआ दुश्मन है, ने चेहरे के ऊपर नकाब डाल रखी है। कैसी नकाब डाल रखी है? ऐसी नकाब डाल रखी है कि अच्छे अच्छे नहीं पहचान पा रहे हैं। मैं सिर्फ एक कुरान मजीद की आयत पढ़ूंगा, सूरह तौबा की आयत नंबर 101। وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ, اور تمہارے ارد گرد یہ جو بدو ہیں, اور وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ, اور جو اہل مدینہ والے ہیں, مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ, یہ اہل مدینہ یہ نفاق پر مصر ہیں, یعنی جو بدو ہیں یہ منافق ہیں, اور اہل مدینہ یہ نفاق پر مصر ہیں, डटे हुए हैं अपने, अड़े हुए हैं अपने नफाक पर। यहाँ पर दो तरह के मुनाफिकों को जिक्र हुआ, मिनल आरा और मिन अहले मदीना। आयतुल्लाह नासिर मकारी, आयतुल्लाह नज़मा अवे नासिर मकारी शिराजी साहब की किताब है तफसीर नमूना, उसको उर्दू में तर्जुमा किया गया। आपने इस तफसीर के ज़हन में लिखा है कि ये दो तरह के मुनाफिक हैं, एक खारजी दूसरा दाखिली। मिनल आरा के खारजी मुनाफिक हैं जो बाहर का है, और मिन अहले मदीना ये दाखिली मुनाफिक हैं। यह मुनाफिक कितना जबरदस्त है या कितना खतरनाक है, या इतनी गहरी नकाब इसने डाल रखी है इस्लाम की कि अच्छे अच्छों को छुपा हुआ चेहरा नजर नहीं आता। कुरान क्या कह रहा है? कुरान कह रहा है तालमहुम, रसूल तुम उनको नहीं जानते। ये जो अहले मदीना और ये अराब में बद्दू में जो मुनाफिक हैं, अहले मदीना में जो मुनाफिक है, अहले मदीना, अहले मदीना में मुहाजिर और अंसार दोनों आ गए, यही लोग हैं अहले मदीना यानी दाखिली, ऐसे हैं। ला तालमुहुम, आप उन्हें नहीं जानते। नहनु नालमुहुम, हम जानते हैं। सनुअज़्ज़िबुहुम मर्रतैन, इन्हें दो मरतबा हम अज़ाब देंगे। सुम्मा युरद्दून इला अज़ाबिल अज़ीम, फिर इनके लिए अज़ाब अज़ीम। तब सवाल उठता है कि ऐसे मुनाफिक थे कि रसूल भी उनको नहीं जानते थे। ये कुरान कह रहा है, हदीस तो नहीं कह रहे, सही कह रहे, साफ साफ कुरान का ला तअलमुहुम, आप उन्हें नहीं जानते, खिताब रसूल से। अब यहाँ पे दो बातें हैं, एक बात यह है कि इल्म दो तरह का होता है। एक इल्म होता है जो असबाब आदि से हासिल होता है, जो हम लोगों का इल्म होता है, जो आम इंसानों का इल्म होता है। हमें कैसे पता चला कि फला शख्स मुनाफिक है? कैसे पता चला? दो आदमियों ने गवाही दे दी, या उसकी कोई बात ऐसी सुनी, इस वजह से पता चल गया वो मुनाफिक है। ये आदि असबाब होते हैं। तो इसका मकसद है जिन आदि असबाब से इल्म हासिल होता है, उन आदि असबाब से पैगंबर आप भी नहीं पहचान सकते कि मुनाफिक हैं। हाँ, यहाँ पे जो वही का इनकार नहीं किया गया, अगर वही के जरिए अल्लाह बता दे अपने पैगंबर को, और बताया पैगंबर को कि ये मुनाफिक है, ये मुनाफिक है, पैगंबर ने भी किसी साहबी को बताया जिसको मकसूर भी हो गया कि इसके सीने में राज़े रसूल खुदा है, ये तो एक ये माने कि इल्म आदि का इनकार किया गया। दूसरे माने ये भी हो सकते हैं कि खिताब पैगंबर से है, मुराद कौन है? उम्मत है, यानी पैगंबर को तो पता ही है,
उम्मत के भी अफराद, वो भी नहीं जानते हैं, तो ऐसे कैसे मुनाफिक थे? इतना पैगंबर को पता था आदि इल्म की बुनियाद के ऊपर, वही की बुनियाद पर नहीं। और जो या भी कहेंगे खिताब पैगंबर से मुराद उम्मत, तो उस जमाने में जो पैगंबर के साथ थे उनको भी नहीं पता थे मुनाफिक। इतनी खतरनाक या इतनी जबरदस्त नकाब डाल रखी थी नफाक की। उस मुनाफिकों का नाम तो आ गया कुरान में, उसमें हदीस में सूरह मुनाफिकून भी है कुरान में, उसका नाम आ गया। तो जिनका नाम आ गया तो उसका मतलब वो नकाब उठ गई, तभी तो नाम आ गया। जिनका नाम नहीं आया तो नकाब उन्हीं के चेहरे पर पड़ी हुई है। और फिर सही बुखारी की हदीस है कि कयामत के दिन हमारे कुछ असहाब को जहन्नम की तरफ पकड़ कर ले जाएंगे, फिर रिश्ते में कहूँगा असहाबी असहाबी, ये मेरे असहाब हैं, ये मेरे असहाब हैं। आवाज़ आएगी पर तुम्हें नहीं पता तुम्हारे बाद इन्होंने क्या किया, सबके सब मुर्तद हो गए तुम्हारे बाद। तो ये सही बुखारी की है, ऐसे मफहूम की हदीसें हैं जिन पर तवातुर मानवी है कि कुछ असहाब जहन्नम में जाएंगे। बाद लोग कहते हैं शिया काफिर हैं, बाद मुसलमान कहते हैं शिया काफिर, क्योंकि असहाब को बुरा भला कहते हैं, असहाब पर नाम तान करते हैं। ये इल्ज़ाम है हम पर, ये इत्तेहाम है हम पर। हम तमाम असहाब को बुरा नहीं कहते, न तमाम असहाब पर लानत भेजते हैं। सही बुखारी ने यह कहा है कि कुछ असहाब महशर के दिन जहन्नम जाएंगे, बस जो असहाब जहन्नम जाएंगे हम उनको बुरा भला कहते हैं, हम उन पर लानत भेजते हैं। जो असहाब जन्नती हैं, वाकई जन्नती हैं, उनके कदमों की धूल हमारी आंखों का सुरमा है, इसका हम उनकी इज्जत करते हैं। तो बहरा तो नफाक, अब ऐसे दुश्मनों के लिए हम क्या करें? वो जो नकाब इतनी गहरी पड़ी है, और फिर वो ऐसी गहरी नकाब डाले कि वो उनका नफाक इतना छुप गया और ईमान इतना जो है नकली ईमान इतना जाहिर हो गया कि हदीसें भी आ गई कि इनसे बढ़कर कोई मोमिन नहीं है। उनके लिए हमें क्या करना चाहिए? बहुत से हदीसें हैं और 43 मिनट हो गए हैं, 40 मिनट के अंदर ख़त्म कर देना चाहिए था, लेकिन मैं सिर्फ एक हदीस आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ और आप इंशाल्लाह इस पर गौर कीजिएगा बाकी हदीसों के बारे में। मतसलवात पे मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वअजिल फरज। ये हदीस है उयून अखबार दिसा की, किताब का नाम है उयून अखबार रजा। इब्न अबी महमूद से इमाम रजा ने इस हदीस को बयान किया है, और हदीस जो है बहुत तवील है, और उसका शुरू में बहुत ज़्यादा फजाइल हैं मौलाए कायनात की इस हदीस में। बहुत अरे हर फजीलत मौला की अच्छी है, मगर इसमें इसकी शान कुछ और है जो पैगंबर ने और इमाम रजा अलैहि सलाम ने मौलाए कायनात की फजाइल बयान किए हैं। और फिर एक हदीस नकल की है कि मैंने अपने वालिद से, उन्होंने अपने वालिद से यहाँ तक सिलसिले था रसूलुल्लाह तक पहुँचा। रसूलुल्लाह फरमाते हैं मन असगा इला नातिकिन फकत अबादा, जिसने किसी नातिक यानी बोलने वाले की बात को सुना गोया उसकी इबादत की। हम बोल रहे हैं, आप मेरी बात सुन रहे हैं, गौर से सुन रहे हैं ना, असगा नहीं गौर से सुनना, सुन रहे हैं वे आप मेरी इबादत कर रहे हैं। ये कौन कह रहा है? ये इमाम रज़ा अलैहि सलाम कह रहे हैं। अच्छा, उसके बाद वाला जुमला सुनिए, वह इनकान नातिको अनिल्लाह फकत अबद अल्लाह, अगर बोलने वाला अल्लाह की बात कर रहा था तो अल्लाह की इबादत हो रही। वह इनकान नातिक अनिल इब्लीस फकत अबद अल इब्लीस, अगर बोलने वाला इब्लीस की बातें कर रहा था तो इब्लीस की इबादत हो रही थी। अब उसके बाद क्या इमाम रज़ा अलैहि सलाम फरमाते हैं, अबना अबी महमूद इन्ना मुखालिफीना वज़ऊ अखबारन फी फज़ाइलिना, क्या महमूद के बेटे हमारे दुश्मनों ने हमारी फजीलत में हदीसों को गढ़ा है, बनाया है, कढ़ा है हम हदीसों को। वह जालू अला सलासत अकसाम, तीन किस्म करार दी। ये कौन कह रहा है? इमाम रज़ा अलैहि सलाम कह रहा है दुश्मनों ने हदीसों कढ़ा है। अहदोहा अलगुलू, उनमें से पहली किस्म गुलू, यानी ऐसी हदीसें मुखालिफों ने गढ़ी हैं जिनमें गुलू किया गया है, यानी अहले बैत को रब के दर्जे तक पहुँचाया गया। वह सानी हुआ सानी हा तकसीर, दूसरी किस्म ऐसी हदीसों की जो तकसीर, तकसीर कहते हैं मरतबे से नीचे गिरा देना। फिर अमरना वसालिस व तसरीब मसालिब आदायना, तीसरी किस्म हदीसों की जो हमारे दुश्मनों ने गढ़ी है वो क्या? तसरीह यानी वजाहत सराहत बे मसालिब आदायना, जिसमें हमारे दुश्मनों के मसालिब यानी बुराइयाँ उनकी तसरीह नाम देकर फला हिस्सा था फला हिस्सा फला हिस्सा था, इस तरह की हदीसें हमारे दुश्मनों ने गढ़ी हैं। क्यों गढ़ी हैं? उसका विजन इमाम रज़ा अलैहि सलाम ने बयान फरमाया, फ़ाइज़ा समय अन्नासुल गुलू फीना कफ़रू या कफ़रू शीअतना, जब लोग गुलू की बातें सुनेंगे तो हमारे शियों को काफिर करार देंगे,
हमारे शियों को काफिर करार, अरे ये तो गाली हो गया, ये तो अहले बैत के इमाम अली को रब मानता है, ये काफिर हो गया और काफिर करार दे के उनका खून बहाएंगे, वो नसबूम इलल कौल बिरबूबियत ना नसब देने की हमें अलैकुम सलाम रब मानता है, वाइजा समय तकसीर तकादू फीना, और जब तकसीर वाली हदीस सुनेंगे तो कह रहे भाई तो हमारे जैसे इंसान थे, हमें इनमें कोई फर्क नहीं है, तो उस तरह से कहेंगे वाइजा समय मतालिबा आदायना बे असमाएहिम, और जब हमारे दुश्मनों की बुराइयां उनका नाम लेकर वो सुनेंगे सलाबूना बे असमाइना, तो बुराइयों की निस्बत हमारी तरफ दे दें, वक़द क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल, अल्लाह तबारक तआला ने कहा, यहाँ पर सूरह अनाम की आयत नंबर 108 कोट की इमाम ने, देखिए आइमा अलैहिस्सलाम की सीरत रही है कि जो भी बात करते थे वो दलील से करते थे, कुरान की आयत पेश करते थे, आपने कहा वला तसुब्बुल लदीना यदउना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बुल्लाह अदवन बगैर इल्मेन, ये जिन बुतों की पूजा करते हैं अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पुकारते हैं उन्हें गालियां न देना, उन्हें बुरा न कहना, वरना पलट कर तुम्हारे खुदा को बुरा भला कहेंगे। उसके बाद तो तबील हदीस है, इंशाल्लाह पढ़िएगा यूं अखबार निज़ाम में, और फिर ऐसी हदीसों से जैसे बकौल इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हमारे दुश्मनों ने तीन तरह की हदीसें हमारे लिए गढ़ी हैं, गोया चार तरह की हदीसें मिलेंगी, तीन बातिल हैं एक हक है, और यही हक है। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला